हम आज बना रहे हैं काढ़ा। जो सर्दी लग जाती है, गले में खराश खांसी होती है, सर्द गर्म हो जाता है, ठंड लगती है। 3 कप पानी लिया हमने, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी, 3 तुलसी के पत्ते, 4 काली मिर्च, मुलट्ठी का पीस कूट के डालना है, 2 छोटी इलायची कूट के डालनी है, अदरक 2 छोटे टुकड़े कूट के डाल लो, चम्मच सौंफ, 2 बादाम कूट के डाल लो, नक्शा है वो के डालना होता है, के डाल लो। उबाला दिलवाने के बाद थोड़ा धीरे पे थोड़ा सा उबलने दो 2-4 मिनट के बाद 1 टुकड़ा मिश्री का डाल दो। मिश्री जब मिक्स हो जाए ये हम छान के पी लेंगे। आधा चम्मच शहद भी डाल सकते हैं और नींबू भी आधा डाल सकते हैं।